हिंदुस्तान G312, ये हिंदुस्तान कंपनी का ट्रैक्टर है भाई, जो कि महिंद्रा ने बाद में हिंदुस्तान को टेक ओवर करके और हिंदुस्तान के नाम से ट्रैक्टर निकाले थे। आपने हिंदुस्तान 50 सुना होगा, ये वो 50 HP का ट्रैक्टर हो गया था पूरा। ये इधर 312 G312 निकाला हिंदुस्तान, छोटा ट्रैक्टर है ये, 35 HP का ट्रैक्टर पूरा और 2 सिलेंडर ट्रैक्टर है ये। जैसा कि इसके पंप की बात करें हम, ये 2 सिलेंडर पंप है इसका, 2 सिलेंडर वाला पंप है और इनलाइन पंप है इसका अपना। इधर जो फिल्टर वगैरह, ये महिंद्रा कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया था बाद में ट्रैक्टर, ये 1992 का मॉडल। और ये तलवंडी साबो मंडी के अंदर सेल के लिए खड़ा ट्रैक्टर। इसका जो ऊपर जो रेट लिखा हुआ है 1,05,000 रुपये लिखा हुआ है, और ये कह रहे हैं कि 75,000 रुपये तक हम इस ट्रैक्टर को दे देंगे। और इसके कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ लिखी हुई है, ट्रैक्टर मॉडल नंबर, मेड इन इंडिया, सारा सब कुछ लिखा हुआ है इसके ऊपर। यहाँ पे जो आपको दिखता हो, ऊपर स्पीकर की वजह से थोड़ा ये प्रॉब्लम आ रही है थोड़ी सी, ये है सारा। और इधर अगर हम इसके मीटर की, इधर डीजल ऑयल टैंक, इधर मीटर की बात करें तो वो महिंद्रा वाली लुक के साथ में मीटर इसका अपना। और ये गियर लीवर, जो कि काफ़ी अंदर गियर लीवर स्टाइलिस्ट के साथ स्टाइल में है, नया गियर स्टाइल। और हैंड हाई लो के लिए और PTO के लिए लीवर, हैंड ब्रेक भी है इसके साथ। इसमें आप अपने हैंड ब्रेक भी लगा सकते हो। और पिछले टायर हैं वो इसके 12.4 28 के टायर हैं, लगभग 60 से 60% के करीब टायर इसके बचे हुए हैं। और बाकी आपको पता है इसके बारे में कितना ज़्यादा। और अगले टायर लगभग 80% के करीब हैं। जो फ्रंट एक्सल है वो इसका सिंपल एक्सल, फ्लैट एक्सल है। और अगर इसके बैक की बात करें, बैक इसका पिछला हिस्सा वो है PTO ना हाइड्रोलिक अगर आप लगाना चाहते हो उसके लिए भी कंपनी ने दिया है अलग से। पीछे इसका जो हिस्सा है बैक एक्सल, वो भी काफ़ी हैवी किया गया है। काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर है, 35 HP के अंदर बहुत बढ़िया पावर लगाने वाला, कम मेंटेनेंस वाला ट्रैक्टर है। क्योंकि इसके व्हील हैं जो बैक व्हील, वो HMT टाइप की लुक में है, लेकिन महिंद्रा द्वारा ट्रैक्टर निकाला गया था। और जो फ्रंट जो कलर वगैरह साथ का कलर है, बिल्कुल ओरिजिनल पेंट है इसका। ग्रिल क्रोम वाली ग्रिल है, क्रोम लुक के साथ ग्रिल, हेडलाइट वगैरह सब कुछ। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। थैंक यू दोस्तों।